किस्मत का खेल भी कितना जालिम है। दो टूट गए हैं और दो जुड़ रहे हैं। अनवर खान से बात हुई थी, माँ बेगम आपको याद कर रही है। और जिसे हम याद कर रहे हैं, जो हमारे दिल और दिमाग में है, उसका क्या? चलो फिर बख्तू, दिल के दर्द पे चादर डालकर दुनियादारी निभाते हैं, बाप की गद्दी संभालते हैं, बहन का फर्ज निभाते हैं। मोहब्बत जाए भाड़ में। इश्क अधूरा